3 ऐसी खूबसूरत ट्रैक्टर जिसके सामने आपकी गर्लफ्रेंड की भी खूबसूरती फीकी पड़ जाएगी। और लास्ट वाले ट्रैक्टर को मिस मत करना, क्योंकि वो ट्रैक्टर हमारे लेजेंड नीसू भाई की सबसे फेवरेट ट्रैक्टर थी। सबसे पहली ट्रैक्टर आती है फार्म ट्रैक 60। जरा इसकी खूबसूरती को ध्यान से देखो। इस ट्रैक्टर को देखकर कोई भी इंसान इसका दीवाना हो सकता है, क्योंकि ये ट्रैक्टर बहुत ज्यादा ही खूबसूरत है। दूसरी ट्रैक्टर है जॉन देयर 5310। इस ट्रैक्टर को अगर आप एक बार मॉडिफाई कर लेते हो तो इस ट्रैक्टर की लुक्स के सामने नेशनल क्रश भी फीकी पड़ जाएगी। अब लास्ट वाले ट्रैक्टर को जानने से पहले अगर आप भी एक कट्टर हिंदू है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अभी करें और कमेंट में दिल से 3 बार जय श्री राम जरूर लिखें। सबसे आखिरी ट्रैक्टर है स्वराज 855। इस ट्रैक्टर को हमारे नीचू देसवाल भाई ने मॉडिफाई किया था और इस ट्रैक्टर की खूबसूरती के सामने आपकी गर्लफ्रेंड की भी खूबसूरती फीकी पड़ जाएगी।